अरे अरे ये तो मुन्ना है सरकार, मेरा मुन्ना है सरकार। हाँ, ये तुम्हारा मुन्ना है जो तुम्हारे गिरोह में काम करता है। ये तुम्हारे लीडर को नहीं, तुम्हें जानता है। और आज तुम्हारे मुन्ने ने यह बयान दिया है, तुम और तुम्हारा गिरोह आने वाली 19 तारीख को हाई कोर्ट के जज श्री जगतपुरी का खून करने वाले थे।